तो हाँ जी दोस्तों, अज अभी ला रहे हैं कि कैमरा ला रहे हैं रेंजर 2 4MP 2K वाला। तो आ जी डाटा केबल वाला चार्जर बड़ा वधिया, मैं आईफोन यूज़ करता बहुत वधिया। आ स्टैंड है, तो तुहानूं कैमरा भी दिखाने हैं। बस भाई उन्होंने टीवी नहीं पाड़ी थी, बाकी का ओके। देख सकते कुछ इस तरह का होंगे, थोड़ा सा दिखाई देता वो भी है। लो बंद कर दो।